हो गया, कनेक्ट हो गया। ये देखो ग्रीन लाइट आ रहा है, मतलब कनेक्ट हो गया। देख सकते हैं गाइस, आज मेरा पार्सल आया है, वो ले रहा हूँ। एक माइक है, देखते हैं अभी खुल रहे हैं, देखते हैं। एक्चुअली ये माइक मेरा नहीं है, इनका है। चलो अनबॉक्स करके देखते हैं। देखते हैं इसके अंदर है या नहीं, माल है। पहले खुल के देखो ना, पैकिंग अच्छे से पैक करके दिया है। ये देख सकते हैं माइक, 2 माइक है और एक कनेक्टर है। ये मोबाइल पे लगाना पड़ता है ये, और ये माइक है। इधर माइक को इधर प्रेस करके देख सकते हैं, ऑन करते हैं इधर। चलो अभी देखते हैं माइक को ऑन करके। मोबाइल फिलहाल चार्जर देखो भाई साहब, इसके अंदर चार्जर भी है, देखते हैं। चलो खुलो। हाँ, चार्जर के लिए भी दिया है, बस केबल दिया है, अडेप्टर नहीं दिया। ये और एक है। कितना दिया? 2 पीस ना, 2 पीस है, और एक्स्ट्रा क्लिप भी दिया है, और ये एक्स्ट्रा दिया है सब। चलो अभी मोबाइल पे लगा के देखते हैं। चलो फाइल लेता है ना। हाँ, तुम्हारा मोबाइल निकालो। ऑन हुआ है, देख सकते हैं इसमें लाइट आया है, मतलब ये ऑन हो गया। अभी चलो मोबाइल पे लगा के देखते हैं। लगाओ, मोबाइल निकालो। ये मोबाइल के पीछे लगाओ। पहले लॉक खोलो मोबाइल का। ऑन करते लगो ना ना, हो गया, कनेक्ट हो गया। ये देखो ग्रीन लाइट आ रहा है, मतलब कनेक्ट हो गया। अभी वीडियो ऑन करो, वीडियो में जाओ। इधर क्लिप भी है, देख सकती है। शर्ट पे लगा के या टी शर्ट पे भी लगा के रख सकते हैं। ठीक है, इनको मोबाइल से वीडियो ऑन करते हैं। वीडियो ऑन करके मैं दूर जाके ट्राई करूंगा, बोल के देखता हूँ। ऑन करो। देख सकते हैं वीडियो ऑन किया है। अभी मैं दूर जाके बात करके देखूंगा। हेलो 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 हेलो, अभी चेक करते हैं, देखते हैं आवाज़ आया कि नहीं। चलो करो। हेलो हेलो, अभी चेक करते हैं, देखते हैं आवाज़ आया कि नहीं। चलो, हाँ आवाज़ आया है, सही है। तो ठीक है, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।